इंसान जब सब्र करना सीख लेता है तो उसे दुनिया की कोई चीज़ नहीं तोड़ सकती। वो इंसान कभी नाकाम नहीं हो सकता जो अल्लाह पर कामिल यकीन और भरोसा रखता हो। दिल में कुछ रखते हैं और चेहरे पे कुछ। या अल्लाह तेरे बंदे कितने झूठे हैं। दुनिया में वाहिद किताब कुरान पाक है जो इंसान को बदलने की ताकत रखता है। बहुत मुश्किल होता है हंसकर दर्द बर्दाश्त करना,